क्या आप अपने घर के लिए एक स्मार्ट और एफिशिएंट वॉशिंग मशीन की तलाश में हैं? आज हम बात करेंगे LG 7 kg फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन की। ये मशीन बेहतरीन डिजाइन और लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के साथ आती है, जो आपके कपड़े धोने के एक्सपीरियंस को पूरी तरह आसान बना देगी। फीचर्स की बात करने से पहले, अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। कॉम्पैक्ट डिजाइन एंड 5 स्टार एनर्जी एफिशिएंसी। ये वॉशिंग मशीन एक स्लिम प्रोफाइल और मिडिल ब्लैक कलर के प्रीमियम डिजाइन में आती है, जो आपके घर के किसी भी हिस्से में आसानी से फिट हो जाती है। 7 किलोग्राम कैपेसिटी के साथ ये 3 से 4 मेंबर्स की फैमिली के लिए एकदम आइडियल है। इसके अलावा इसकी 5 स्टार एनर्जी रेटिंग ये कंफर्म करती है कि वाटर और इलेक्ट्रिसिटी का कंजम्पशन काफी कम हो, जिससे मंथली बिल्स में आपकी अच्छी सेविंग्स होती है। स्टेनलेस स्टील ड्रम एंड स्मार्ट कंट्रोल पैनल। लॉन्ग लास्टिंग ड्यूरेबिलिटी और बेहतर हाइजीन के लिए इसमें फुली स्टेनलेस स्टील ड्रम दिया गया है। साथ ही मल्टीपल सेंसर्स जैसे लोड इम्बैलेंस और वाटर लेवल सेंसर वॉशिंग को सिक्योर बनाते हैं। इसके एनहांस्ड LED डिस्प्ले और प्रोग्राम नॉब के जरिए आप आसानी से 10 अलग अलग वॉश प्रोग्राम सिलेक्ट कर सकते हैं, जिससे हर तरह के फैब्रिक को बिना किसी तकलीफ के परफेक्ट क्लीनिंग मिलती है। डायरेक्ट ड्राइव मोटर एंड 6 मोशन वॉश टेक्नोलॉजी। बेहतरीन परफॉर्मेंस के लिए इसमें इन्वर्टर डायरेक्ट ड्राइव टेक्नोलॉजी का यूज किया गया है, जिसमें मोटर सीधे ड्रम से जुड़ी होती है। बिना बेल्ट के ये मशीन साइलेंट ऑपरेशन और बहुत कम वाइब्रेशन डिलीवर करती है। इसके साथ ही 6 मोशन DD टेक्नोलॉजी कपड़ों को अलग अलग दिशाओं में घुमाती है, जिससे हर कपड़े को कंप्लीट केयर के साथ सुपीरियर वॉश क्वालिटी मिलती है। स्टीम एलर्जी केयर एंड स्मार्ट डायग्नोसिस फीचर। आपकी हेल्थ और सेफ्टी को ध्यान में रखते हुए इसमें स्टीम वॉश टेक्नोलॉजी दी गई है, जो कपड़ों से 99.9% तक एलर्जेंस और डस्ट को इफेक्टिवली रिमूव करती है। इसके अलावा इसमें एक बेहद स्मार्ट फीचर स्मार्ट डायग्नोसिस दिया गया है। इसके जरिए आप अपने स्मार्टफोन का उपयोग करके मशीन की किसी भी माइनर प्रॉब्लम को तुरंत डिटेक्ट और ट्रबल शूट कर सकते हैं। अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से खरीद सकते हैं या फर्स्ट कमेंट में दिए हुए लिंक से भी खरीद सकते हैं। यहाँ पर आपको सबसे सस्ते रेट में भी मिलेगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन करें। थैंक यू।